यहाँ पे डस्टन को गाड़ी आ रही है। कस्टमर ने 2 दिन पहले मेरे से बात करी थी कि गाड़ी में फुल सर्विस का वर्क करना है। उन्होंने मुझसे पूरा डिटेल लिया था। तो 2 दिन के बाद गाड़ी करीबन 3-4 किलोमीटर दूर गाड़ी का जो क्लच है वो बिल्कुल फ्री हो गया। तो उसके बाद उन्होंने हमें फ़ोन किया। फ़ोन करने के बाद हम लोग वहाँ पहुँचे। जब हम लोगों ने चेक किया तो क्लच सिलेंडर इनका लीक मार गया था। ये हाइड्रोलिक क्लच सिलेंडर है इनमें। तो काफ़ी कोशिश के बाद भी हमारा क्लच प्रॉपर ढंग से सही नहीं हुआ। तो इस गाड़ी को हम लोग टो करके लाए हैं अपनी जीप से। तो इस गाड़ी में हम लोगों ने क्लच का वर्क करना है। क्लच के वर्क में हमारा क्लच सिलेंडर इसमें जो डैमेज हो रखा है वो तो हमारा नया डलना ही डलना है। और इसमें हम लोगों ने क्लच प्लेट चेक करनी है। यदि क्लच प्लेट ख़राब होगी तो क्लच प्लेट का वर्क भी होगा और इसमें हम लोगों ने फुल सर्विस का वर्क भी करना है। और प्लस इसमें आगे काफ़ी आवाज़ आ रही थी जिस समय हम लोग गाड़ी टो करके ला रहे थे। तो मनोज भाई ने बोला कि इसमें सस्पेंशन का वर्क भी है। तो सस्पेंशन का वर्क भी हम लोग शायद चेक करेंगे कि इसमें होना है नहीं होना है। कस्टमर से हम लोग पहले बात करेंगे, उसके बाद वो जो भी राय देंगे कि भाई करना है नहीं करना है। तो इस प्रकार से ये जो हमारी डस्टन जो गाड़ी है इसमें हमारा क्लच का सारा वर्क होना है, फुल सर्विस का वर्क होना है। तो आप लोग हमारे साथ बने रहिए। का किसी भाई को काम करवाना हो, क्लच से रिलेटिव हो गया आपका, सस्पेंशन से रिलेटिव हो गया या इंजन से किसी भी प्रकार का काम करवाना हो तो आप लोग हमारी शॉप में आ सकते हैं। जो हमारी शॉप है सर्किट हाउस कर्नल रोड पौड़ी गढ़वाल में है। जो हमारी लोकेशन है आप देख सकते हैं। हमारी जो लोकेशन है ये है। इस प्रकार का काम यदि आपको करवाना हो तो आप लोग हमारे यहाँ आ सकते हैं और आगे आप लोग मेरे साथ बने रहें।